बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमैरा मुदस्सिर। आज आपके साथ बटर स्कॉच आइसक्रीम बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी आइंदा आने वाली वीडियो देख सकें और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसके लिए जो चीज़ें चाहिए वो मैं पहले आपको बता देती हूँ। ये 2 पैकेट मैंने फुल फैट क्रीम ली है। इसके साथ मैंने ये कंडेंस मिल्क लिया है होममेड। इसकी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। इसको बनाने के लिए मैं ये क्रंच बनाऊंगी, पहले वो बता देती हूँ। थोड़ा सा बटर जाएगा इसमें और ये बटर स्कॉच एसेंस है, 2-3 ड्रॉप ये जाएंगे। ये पहले मैं आपको इसकी रेसिपी बता देती हूँ। अब मैं पहले क्रंच बना लेती हूँ इसका। ये मैंने पैन में चीनी डाल दी। जब तक चीनी हमारी मेल्ट होगी, चीनी मेल्ट हो जाएगी तो उसके बाद हम इसमें बटर ऐड करेंगे, बादाम डाल देंगे और हमारा मज़ेदार क्रंच रेडी हो जाएगा। बड़ी मज़ेदार आइसक्रीम बनती है और भी आइसक्रीम की रेसिपियाँ आपको दूंगी मैं इंशाल्लाह। अभी देखिए हमारी चीनी जो है मेल्ट होना शुरू हो गई है। अभी देखिए शुगर हमारी मेल्ट हो गई है बिल्कुल। अब इसमें बटर डाल देती हूँ मैं। 1/2 टीस्पून बटर गया है इसमें। साथ में इसमें बादाम चले जाएंगे। ज़बरदस्त कलर आया है। मैंने स्टील की प्लेट ली है, उसमें हल्का सा बटर लगाया है। अब ये मैं उसमें डाल दूंगी। 10 मिनट में हमारी क्रंच जम के तैयार हो जाएगी। बस ये देखिए अच्छा सा कलर आया। अभी देखेंगे मैं प्लेट में बटर लगाया हुआ था, ये मैंने इसके अंदर सब डाल दिया। अब मैंने ये इसके अंदर डाल दिया है। इसको हम अब जमने के लिए रख देते हैं 15 मिनट के लिए। अब हम आइसक्रीम को तैयार कर लेते हैं। अब ये मैंने क्रीम जो थी ठंडी होने के लिए फ्रीज़र में रख दी थी। इस बाउल के अंदर मैंने इसको 2 कप पैकेट क्रीम को डाल दिया है और ये 1 कप कंडेंस मिल्क है फुल भर के, ये जाएगा इसमें। पहले हम क्रीम को विप कर लेंगे, अच्छा सा फ्लफी सा होने हो जाएगा। फिर अच्छा से इसको बीट करना है। मैं बटर स्कॉच एसेंस के चंद कतरे डाल रही हूँ मैं, 2-3 ड्रॉप। कंडेंस मिल्क चला जाएगा इसमें। इसको अच्छा सा हमें बीट करना है। मुझे 15 मिनट हो गए इसको विप करते हुए। अब ये तैयार हो गई है। अब मैं इसको जो हूँ बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर रही हूँ और फिर आपको दिखा। अभी देखिए 15 मिनट हो गए। ये कितनी अच्छी सी हमारी जम गई है क्रंच। इसको हम इस तरह से कर लेंगे। ये प्लेट से देखिए कितनी अच्छी सी निकल के बाहर आ गई है। अब इसको मैं तोड़ूंगी और फिर आपको दिखाती हूँ इसको पैक के शॉपर में रख के थैली में हम इसको करते हैं। मैं इसको करके ये मैंने मोटा मोटा सा कर लिया है इसको।
आप चाहें तो इसमें काजू भी ऐड कर सकते हैं बादाम की जगह। अब कुछ मैं जो है थोड़ी 2 टेबल स्पून जो है मैं इसमें डाल दूँगी आइसक्रीम के अंदर। और इसको इस बाउल के अंदर निकाल लेते हैं हम। इसको 8 घंटे के लिए मैं फ्रीज़र करूँगी। फिर 8 घंटे बाद हम इसको दिखाएंगे। हमारी मज़ेदार बटर स्कॉच आइसक्रीम रेडी हो जाएगी। थोड़ा सा हम ऊपर डाल देते हैं इसके। कवर करती हूँ और 8 घंटे के लिए हम इसको फ्रीज़ करने जा रहे हैं। ये देख सकते हैं आप, इतनी ज़बरदस्त आइसक्रीम लग रही है। इसको कवर कर रही हूँ मैं और फ्रीज़र करने के लिए ला रही हूँ 8 घंटे बाद मैं इसको। अब आइसक्रीम को मुझे 8 घंटे हो गए रखे फ्रीज़र हुए करे हुए। अब मैं आपको उसको दिखा देती हूँ। ये देखें अच्छे से हमारी आइसक्रीम जम गई है बटर स्कॉच। अब इसको मैं सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी सी ये जम गई है। अब मैं आपको उसको दिखाती हूँ निकाल के। आइसक्रीम को मैंने कपों में सर्व कर दिया है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो हमें हमारे YouTube चैनल पे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि हमें पता चल सके कि आपको हमारी ये रेसिपी पहुंच रही है। अब तक अगर आपने हमारा सवाद किचन का पेज सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारी आइंदा आने वाली वीडियो देख सकें। और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। आइंदा फिर आपसे मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। थैंक्स फॉर लाइकिंग सवाद किचन।